अस्सलाम वालेकुम, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। खांसी का इलाज। रोज़ाना किशमिश के 40 दाने अगर मुवाफ़िक आते हों तो दुगने करने में भी हर्ज नहीं और 3 अदद बादाम लेकर इस पर 11 बार दुरूद शरीफ पढ़कर दम करके खा लीजिए। इसके ऊपर 2 घंटे तक पानी ना पिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल खांसी में बहुत फ़ायदा होगा, बलगम निकलेगा और मज़ीद नहीं बनेगा। ज़रूरतन किशमिश की तादाद बढ़ा दीजिए। बहुत छोटे बच्चों के लिए हस्बे ज़रूरत मिकदार कुछ कम कर दीजिए। ताहसूल शिफा इलाज जारी रखिए।